ये है A9 Pro और ये है E9 Pro। आइए इन दोनों में डिफरेंस समझते हैं। ये दोनों ईयरफोन्स सिंगल चार्ज पे आपको ऑलमोस्ट 6 to 7 आवर्स का प्लेबैक दे देते हैं। दोनों के केस ईयरफोन्स को 3 से 4 दफा इजीली चार्ज कर देते हैं। दोनों की अगर साउंड प्रोफाइल की बात की जाए तो वो बिल्कुल एग्जैक्टली और आइडेंटिकल है। दोनों ईयरफोन्स में ANC और ट्रांसपेरेंसी मोड भी काम करता है, बट A9 Pro में एक चीज नहीं है जो कि इस E9 Pro के अंदर है। दिखने में सेम है, बॉक्सेस में भी सेम आता है, इसमें इन-ईयर डिटेक्शन इतने अच्छे से काम नहीं करती, तो इस E9 Pro के अंदर उसको ऑफ करने का ऑप्शन है, जिसकी वजह से E9 Pro को मैं ज्यादा बेटर प्रेफर करता हूं। बट समटाइम्स ये अलाउ करती है क्योंकि इनकी इन-ईयर डिटेक्शन इतनी अच्छी नहीं है, तो बार-बार गाना प्ले पॉज या कोई वीडियो देख रहे हो बार-बार प्ले पॉज होती रहती है। तो मैं प्रेफर करूंगा E9 Pro को। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब एंड फॉलो जरूर से करना।